नमस्कार प्यारे दोस्तों, आयुर्वेदिक चैनल आरोग्य भव में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको गीली खांसी और सूखी खांसी दोनों प्रकार की खांसी को दूर करने के लिए एक बहुत ही सरल घरेलू नुस्खे की जानकारी दूंगा। और इसमें आपको क्या करना है, मुलेठी का पाउडर लेना है। मुलेठी का पाउडर लगभग 1-1.5 ग्राम की मात्रा में लेकर उसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर उसकी चटनी बनाइए और उसको चाट लीजिए। इस प्रकार से दिन में 3 बार आप इसका सेवन कीजिए। खाना खाने के 15-20 मिनट के बाद, सुबह नाश्ता करने के 15-20 मिनट के बाद, और दोपहर को भोजन करने के 15-20 मिनट के बाद, और इसी प्रकार शाम को भोजन करने के 15-20 मिनट के बाद 1-1.5 ग्राम मुलेठी के पाउडर में शहद मिलाकर चटनी बनाकर आप उसको चाट लीजिए। और हाँ, एक बात का खास ध्यान रखना है, ये शहद वाली चटनी चाटने के बाद आपको कम से कम 1 घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं है। इस बात का आपको खास ध्यान रखना है, वरना इस दवाई का असर नहीं होगा। तो दोस्तों, इस प्रकार से मुलेठी का सेवन करने से सूखी खांसी और गीली खांसी दोनों प्रकार की खांसी समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो की जानकारी। और यदि आपको ये जानकारी पसंद आई हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो इस वीडियो में बस इतना ही, और अगली वीडियो में मैं फिर आपके पास आऊँगा एक नई स्वास्थ्यवर्धक जानकारी लेकर। आप सब लोग सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए। धन्यवाद।